अगस्ट मास 23 तारिख शुक्रवार अर्थात आज राज्य में बढ़ वर्षार परिमाण। आसंता 5 दिन पर्यंत राज्य में वर्षा जारी रहिबो। 2 दिन जाए वर्तमान भली स्थिति जारी रहिबाकु थिबा बेले अगस्ट 24 तारिख वर्षार प्रभाव आहुरी वृद्धि हेबार संभावना रही। तेबे आसंता 24 घंटा पई 8 जिले में प्रबल वर्षा बिजुली घड़घड़ी येलो वार्निंग जारी करथिबा बेले 2 जिले में अति प्रबल वर्षा संभावना को नहीं ऑरेंज वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। तेबे अगस्ट 24 तारिख शनिवार बेलू उत्तर बंगोपसागर संलग्न अंचल एक घूर्णिबलय सृष्टि हो पारे। यार प्रभाव में 6 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा सह घड़घड़ी बिजुली हेबाकु थिबारु ऑरेंज वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। सेहीपरि प्रबल वर्षा हेबाकु थिबा 18 जिला को येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। सेहीपरि अगस्ट 25 तारिख 6 जिले में अति प्रबल वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी हेबाकु थिबारु ऑरेंज वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग एवं 16 जिले में प्रबल वर्षा हेबाकु थिबारु येलो वार्निंग जारी करछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे आसंतु नजर पकाइबा राज्यर केउं सब जिला गुड़िक पई सतर्क सूचना जारी करछि पाणीपाग विभाग। तेबे 23, 24 और 25 तारिख में केउं सब जिला प्रबल वर्षा घड़घड़ी बिजुली पई चेतावनी जारी करछि पाणीपाग विभाग ताहा जानिबा पई भिडियोटी को शेष पर्यंत निश्चित भाव देखंतु। आ जदि ता पूर्व ओजीएन उड़िया चैनल टी को एपर्यंत सब्सक्राइब करनथिले एबे सब्सक्राइब कर दियंतु। आ पाखर थिया बेल आइकन टी को दबाई दियंतु आगकु मध्ये पाणीपाग संबंधी अपडेट खबर सर्वप्रथमे जानिबा पई। तेबे पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार वर्तमान दक्षिण बांग्लादेश और तत्संलग्न अंचल में एक लघुचाप सक्रिय रही। यह उत्तर दिग को गति करुवा बेले आगामी 48 घंटा मध्य अधिक घनीभूत हो परवर्ती 48 घंटा मध्य पश्चिम बंग निकटतर हेब। यह राज्य उपर वर्तमान मौसुमी सक्रिय रही बेले झारखंड तार आखपाख एक घूर्णिबलय सक्रिय रही जहाँ आगक घनीभूत हो पारे बोली पाणीपाग केन्द्र आकलन करछि। एथिपई आसंता 2 दिन पर्यंत राज्यर विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा आशंका रही। सेहीपरि अगस्ट 24 तारिख बेलू उत्तर बंगोपसागर में आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि होबार संभावना रही। लगातार भाव 3टी लघुचाप प्रभाव में राज्य में आसंता 5 दिन पर्यंत विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा संभावना रही। तेबे आज अगस्ट 23 तारिख प्रबल वर्षा हेबाकु थिबा जिलागुड़िक भद्रक, बालेश्वर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, गंजाम, गजपति एही 8 जिले में प्रबल वर्षा और घड़घड़ी बिजुली हेबाकु थिबारु सतर्क सूचना जारी करछि पाणीपाग विभाग। तेबे 2 जिले में अति प्रबल वर्षा पई ऑरेंज वार्निंग जारी होइथिबा जिलागुड़िक केन्दुझर, मयूरभंज। तेबे अगस्ट 24 तारिख शनिवार 18 जिले में प्रबल वर्षा घड़घड़ी बिजुली हेबाकु थिबा जिलागुड़िक केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, सुंदरगढ़, देवगढ़, झारसुगुड़ा, सम्बलपुर, बरगढ़, नयागढ़, खोर्धा, पुरी, गंजाम, गजपति, कलाहांडी, रायगढ़, नवरंगपुर, कोरापुट। सेहीपरि 6 जिले में अति प्रबल वर्षा पई ऑरेंज वार्निंग जारी होइथिबा जिलागुड़िक केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, जाजपुर, ढेंकानाल, अनुगुल। तेबे अगस्ट 25 तारिख प्रबल वर्षा बिजुली घड़घड़ी पई 15 जिला को येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। आउ सही जिलागुड़िक भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, बालेश्वर, मयूरभंज, केन्दुझर, ढेंकानाल, नयागढ़, कंधमाल, बलांगीर, नुआपड़ा, सुंदरगढ़, देवगढ़, कटक, जाजपुर आगक मध्य पाणीपाग संबंधी अपडेट खबर गुड़िक सर्वप्रथमे जानिबा पई ओजीएन उड़िया चैनल टी को एबे सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन टी को दबाई दियंतु।